बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। जब भी किसी भी पुरानी बाइक का इंजन आप डिसअसेंबल करें, स्पेशली नॉइस प्रॉब्लम के साथ, तो फिर आपने कुछ चीज़ें ज़रूर चेक कर लेनी है, अदरवाइज़ बिग प्रॉब्लम हो सकती है। होंडा CG 125 है और 2002 मॉडल बाइक का हमने इंजन जो है वो डिसअसेंबल किया है। इस इंजन में बहुत सारी नॉइस प्रॉब्लम थी। इसमें स्पेशल एक ऐसी नॉइस होती है जो आपको बहुत ज़्यादा तंग करती है, जिसकी वजह से आपको परेशानी होती है। जब भी आप बाइक का गियर लगा के बाइक को चलाते हैं तो बाइक के इंजन के अंदर एक शुकर की आवाज़ होती है, घूं घूं की आवाज़ आपको फील होती है, जो कि सभी गियर में एक जैसी ही आवाज़ होती है। और जब आप बाइक को ज़्यादा स्पीड में चलाते हैं तो ये आवाज़ जो है मज़ीद बढ़ जाती है। इस आवाज़ का सल्यूशन क्या है? परमानेंट। मोस्टली लोग तो क्या करते हैं कि इंजन जब भी रिबिल्ड करते हैं, एक कुशन गरारी होती है उसको तब्दील कर देते हैं। आवाज़ जो है कुछ टाइम के लिए थोड़ी सी कम हो जाती है, लेकिन बाद में वो आवाज़ जो है उतनी होती है या उससे ज़्यादा भी हो सकती है। कुशन गरारी बेसिकली ये वाली होती है, इसको बक्सा गरारी भी कहते हैं, कुशन गरारी भी कहते हैं। ये गरारी और ये गरारी, यानी ये ड्राइवर और ये ड्राइवर दोनों मिल के चलते हैं, और जब ये दोनों मिल के चलते हैं तो एक आवाज़ पैदा करते हैं, जो आवाज़ जो है आपको इस चीज़ का इंडिकेशन देती है कि इंजन जो है बहुत पुराना है, और ये आवाज़ आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं होती। मोस्टली लोगों को तो पसंद नहीं होती। और अगर इस आवाज़ को आप ख़त्म करना चाह रहे हैं, ज़्यादातर मैकेनिक जो हैं वो इस ड्राइवर को ही रिप्लेस करते हैं, लेकिन ये ड्राइवर सिर्फ रिप्लेस करने से मसला जो है वो आपका 100% ठीक नहीं होता, क्योंकि ये ड्राइवर जो है और ये ड्राइवर दोनों मिल के साथ चलते हैं। जितना ये डैमेज होता है उससे कुछ कम ये ड्राइवर भी डैमेज होता है, क्योंकि इसने 3 से 4 बार घूमना होता है और इसने एक बार घूमना होता है। और अगर इतना पुराना मोटरसाइकिल हो और ये वाला ड्राइवर चेंज ना करवाया हो और ये 4-5 मरतबा तब्दील करवा लिया हो, तो फिर आवाज़ जो है वो ठीक नहीं होती। अगर आप यहाँ से गौर से देखें तो आपको टीथ जो हैं उनके ऊपर काफ़ी सारा घिसाव भी नज़र आएगा, जो घिसे हुए हैं काफ़ी सारे। अगर हम भी इस ड्राइवर को सिर्फ तब्दील करके ये चला दें तो आवाज़ जो है वो 100% ठीक नहीं होगी, बल्कि हमें ये ड्राइवर भी तब्दील करना पड़ेगा। और जब भी आप पुरानी बाइक का मुकम्मल इंजन खोलते हैं तो डेफिनेटली उस बाइक की क्लच प्लेट्स, प्रेशर प्लेट्स भी ख़राब होती हैं, आपको वो भी रिप्लेस करवानी होती हैं। हो सकता है क्लच होजिंग भी ख़राब हो, तो फिर उन सब चीज़ों का बेहतरीन हल यही है कि आपको मुकम्मल क्लच बॉक्स असम्बली मिल जाती है, जिसके अंदर हर एक चीज़ होती है। और ये क्रॉनली फान कंपनी में आपको बेस्ट क्वालिटी में मिल जाती है। और क्रॉनली फान कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप क्राउन ई शॉप से भी परचेज़ कर सकते हैं, जो उनकी अपनी वेबसाइट है, और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। 15% डिस्काउंट चाहिए तो डिस्काउंट कोड वाली जगह पे आप लिखेंगे PBR15 ऑफ, तो 15% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। पाकिस्तान के किसी भी शहर में क्रॉनली फान कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप मंगवा सकते हैं। ये मुकम्मल बक्सा असम्बली है जिसके अंदर आपको हर एक चीज़ मिल जाएगी। ये कुशन गरारी है, छोटी गरारी है बक्से वाली। इसके अंदर लॉक, स्प्रिंग, वार्शल, लॉक वार्शल सब चीज़ें मिल जाती हैं, ये आप देख सकते हैं। क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट, इवन के ये वाली वार्शल भी आपको मिल जाती है। अगर आप आवाज़ को मुकम्मल तौर पे ख़त्म करना चाह रहे हैं तो मुकम्मल असम्बली आप ये चेंज कर देंगे तो आपका मसला जो है वो ठीक हो जाएगा। और इसकी कीमत भी इंतहाई मुनासिब है। यूँ कह लें कि 3000 से 3500 के दरमियान में आपको मिल जाएगी। इससे कम कीमत में चाहिए तो आपको इनकी वेबसाइट से मिल जाएगी। यही एक तरीका है इस आवाज़ को मुकम्मल और लॉन्ग टाइम तक ख़त्म करने के लिए। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।